Show the video recording has been started. Lavesh, please start the presentation. So good afternoon, guys. I welcome you all to the Introduction to Competitive Programming and Getting Started with CodeChef webinar. This webinar is held under the banner of CodeChef, which is a competitive programming website and an Unacademy initiative. I am Manish Motwani, the president of the CodeChef PCE College chapter, welcomes you all. This webinar is delivered by me and Mr. Lavesh Garg, the competitive programming lead, Mohammad Rashid Miraj, the events lead, and Lavish Tatir, the outreach and media lead. This webinar is made possible under the guidance of our faculty coordinator, Ms. Parul Khandelwal, ma'am of CS department, Purnima College of Engineering. Next slide. Now the question arises, what is CodeChef College Chapter? CodeChef College Chapter is basically an initiative taken by CodeChef to promote competitive programming in the college campus and especially Tier 3 campuses. It is a student-driven club whose task is to promote competitive programming and create a healthy coding environment in the college campus. It will create by organizing events, meetups, speaker sessions on the campus to raise awareness about competitive programming, and also by conducting competitive programming workshops and doubt-solving sessions for better learning. This club ensures that the students also perform competitive programming along with their college studies, because generally tier 3 colleges mein aisa dekha jata hai ki students apne academics pe zyada focus karte hain aur competitive programming ko apne engineering ke dauran neglect kar dete hain, jo ki aaj ke time pe ek bilkul sahi baat nahi hai, because jo bhi product based companies hain jaise Apple, Google, Facebook, Netflix, etc, ये लोग कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामर्स की ही डिमांड इनको होती है, और अगर हम लोग भी कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे तो हम लोग भी उन कंपनीज के रिक्रूटमेंट तक पहुंच सकते हैं. नेक्स्ट स्लाइड. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट इज कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग? एज यू ऑल नो, प्रोग्रामिंग इज बेसिकली सॉल्विंग अ प्रॉब्लम स्टेटमेंट एंड राइटिंग अ कोड टू इट विच रन्स according to the problem statement. Competitive programming is also the same thing, but in competitive programming we have to write the code which is an optimal solution and is executed under a specified limit. Matlab ye hai ki agar competitive programming ki baat karte hain to usme agar hum jo bhi code likhte hain uska main purpose ye hona chahiye ki wo ek optimal solution provided ho. Optimal solution se matlab hai ki wo kam se kam time mein execute ho sake, aur wo solution se best aur koi solution na ho us problem ka. Competitive programming also increases a coder or a developer art of thinking, which means, because in competitive programming the problem statement is given in a long problem format, and the task of the coder is to break the problem into small chunks and to understand the problem efficiently so that he or she can write the optimal solution to it. It also increases the understanding about the topic in which the question is given, and it also increases the logical ability of the programmer. Ek main benefit competitive programming ka ye hai ki ye ek coder ko develop karta hai ki challenging situation mein code kaise likha jaye, kyunki industry ki requirement aisi hoti hai ki koi ek coder agar challenging situation mein optimal code likh sake to wo un coder ko zyada prefer karte hain. To is cheez mein competitive programming hamari bahut zyada help karta hai, kyunki mainly competitive programming ke sare challenges almost time based hote hain, jisse ek coder ko challenging situation mein code likhne ki practice ho jati hai. Next slide. Now, what are the benefits of competitive programming and why should we do competitive programming? The major benefit of the competitive programming is that it will increase our accuracy and speed to solve the question, which is very, very important in technical interviews and in the industry. It will also improve our data structures and algorithm skills, because it is mainly seen that the questions in competitive programming are generally asked within the data structures and algorithms, and it is a great way to practice data structures and algorithms also. It also makes our resume to stand out in big group of people. This means ki jaise hum tier 3 colleges ke students hain, to agar hamari competitive programming mein ek achhi ranking hoti hai to jo badi companies hain, product based companies, unke samne hamara resume ek stand leta hai, matlab hamara resume unke samne reflect hota hai, jisse hamari recruitment process bahut easily ho jati hai.
It also helps us to work upon real life problems faced by big tech giants, which is a great point to do competitive programming. It will also increase our logical thinking and problem solving skills, and it also helps in our face to face HR interviews also. Now this is from my side. The next slide is explained by our competitive programming lead, Lavesh Kirk. So hello everyone, as Manish introduced myself, my name is Lavesh and I am competitive programming lead. So wait a minute. So the question arises from where you can start competitive programming. What are the steps you follow to start competitive programming? So first of all, you should learn a language. तो सबसे पहले ना आपको एक लैंग्वेज सीखनी होगी, चाहे वो C++ होगी, चाहे वो पाइथन होगी, चाहे वो जावा होगी। अगर आप Lavesh, sorry for interrupting. Please full screen the PPT. Okay, okay. So first of all, you should learn one language. या तो आप पाइथन सीख सकते हैं, या तो आप C++ सीख सकते हैं, या तो आप जावा सीख सकते हैं। अब गाइस, मैंने यहाँ पर तीन लैंग्वेजेस के ही नाम लिखे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि ना इनका कम्युनिटी सपोर्ट ज्यादा है। तो अगर आप कहीं पर भी स्टक हो जाते हैं ना, तो आपको अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से मिल जाएगा। पर तब भी अगर आपको इन तीनों लैंग्वेजेस में प्रोग्रामिंग करने में मजा नहीं आता है, तो आप कोई भी और लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, जैसे कि जावास्क्रिप्ट और सी शार्प। पर सबसे पहले आपको इन तीनों लैंग्वेज जिसको ही ट्राई करना है। और सबसे ज्यादा कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग में यूज होने वाली लैंग्वेज है, वो है C++। इसका एक बहुत ही जेन्युइन रीजन है। वो जेन्युइन रीजन ये है कि जो C++ लैंग्वेज है, पहली बात तो वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, दूसरी बात ये सबसे ज्यादा फास्ट लैंग्वेज है एज कंपैरिजन टू जावा एंड पाइथन। और अगर आप C++ लैंग्वेज सीख लेते हैं ना, तो एवरी बिग टेक जायंट कंपनी, एवरी फैंग कंपनी, फेसबुक हो गई, अमेजोन हो गई, एडोबी हो गई, तो वो आपको अपना इंटरव्यू C++ और जावा, तो ऐसी दोनों लैंग्वेज है, वो आपको अलाउ कर ही देंगी। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, पहले आप C++ पे जाए, अगर आपको ये चीज समझ में नहीं आती है, फिर आप जावा पाइथन पे जाए, फिर आप कोई अदर लैंग्वेज पे जाए। अब हमने एक लैंग्वेज सीख ली है, हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जो हमने लैंग्वेज सीखी है ना, वी शुड स्टक टू दैट लैंग्वेज। अब ये नहीं है कि इतनी सारी लैंग्वेज है तो हमें सारी लैंग्वेज सीखनी है, क्योंकि हम कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग भी एक लैंग्वेज में करेंगे और हम अपना इंटरव्यू भी एक लैंग्वेज में देंगे, तो हमें एक लैंग्वेज को ही अपना जबरदस्त तरीके से सीखना है। आफ्टर वी हैव लर्न द बेसिक ऑफ दैट लैंग्वेज, वन सेकेंड, वन सेकेंड, after we have learned the basic of that language, we have to learn the basic of DSA. okay, jab humne na basic seekh liya hai, for example humne C++ ka basic seekh liya hai, C++ mein humne oops bhi seekh liye hain, oops ke concept bhi seekh liye hain, fir hame apna fundamental data structures and algorithm seekhne hain. fundamental data structure and algorithm kaun se, stack ho gaya, queue, hash map, डायनेमिक प्रोग्रामिंग जिसे हम DP भी कहते हैं, ट्रीज, लिंक लिस्ट। अब गाइज, इन्हें आप सीख कैसे सकते हैं या फिर इनको सीखने के स्टेप क्या हैं? तो गाइज, काफी सारे रिसोर्सेज हैं, क्योंकि मैंने और मनीष ने काफी पहले कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग चालू कर रखी है, तो अगर हमारा क्लब खुलता है तो हम आपको इसके बारे में डिटेल में बता रहे होंगे। काफी सारे रिसोर्सेज है, क्योंकि यहाँ पर शॉर्टेज ऑफ टाइम है, तो हम केवल और केवल यहाँ पर अब कोड शेफ के रिसोर्सेज के बारे में आपको बताएंगे। ओके गाइज, अब आपने बेसिक DSA और फंडामेंटल DSA सीख लिए हैं, तो अब आप ना डायरेक्ट जंप कर सकते हैं कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग में। अब आप कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करेंगे कहां से? तो आप, अगर आपको कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करनी है, तो मार्केट में ना काफी सारी वेबसाइट हैं, उनमें से जो बहुत ही रेप्यूटेड वेबसाइट है वो है हमारे पास कोड शेफ या फिर कोड फोर्सेस। इन्हें काफी ज्यादा रिस्पेक्ट मिला है इन द फील्ड ऑफ कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग। अब गाइज, यहाँ पर मैंने एक नोट करके पॉइंट लिखा है कि जो ये तीन पॉइंट्स है ना, ये मेरी जर्नी है। अब आप ना ये तीन पॉइंट ना वर्सेटाइल हैं। अब आप सबकी जर्नी ना CP में अलग अलग होती है। अगर आपको ना क्वेश्चन करने में ज्यादा मजा आता है, तो आप ना पहला स्टेप कर सकते हैं कि आप बेसिक लैंग्वेज आपने सीख ली, फिर आप डायरेक्ट कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि आप डायरेक्ट कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के साथ साथ पैरेलली ना अपना DSA चला सकते हैं और DSA में सीख सकते हैं। अब मैं आपको ना कोड शेफ की वेबसाइट को बताऊंगा कि कोड शेफ की वेबसाइट में हमें क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं, और उस कोड शेफ की वेबसाइट को हम अच्छे से डीपली एक्सप्लोर कर रहे होंगे। सो वेट अ मिनट। तो गाइस, जब आप कोड शेफ की वेबसाइट खोलेंगे ना, तो कोड शेफ की वेबसाइट
वन मिनट। वन मिनट गाइस। तो गाइस जैसे ही आप कोड शेफ की वेबसाइट खोलेंगे तो उसका फ्रंट पेज कुछ इस तरीके से दिखेगा। आप देख सकते हैं इसका फ्रंट पेज कुछ इस तरीके से दिखेगा। जैसे कि आप सबने अब आईडी तो बनाई ली है, तो आपको अब आईडी बनाना तो आ ही गया है कोड शेफ पर। तो इसमें क्या क्या हमें फीचर्स प्रोवाइड करे गए हैं, जो इसमें मेन फीचर्स है ना वो ये दो प्रैक्टिस एंड लर्न एंड कम्पीट के हैं। तो मैं आपको अब डीपली बताने जा रहा हूँ कि कोड शेफ हमें क्या क्या फीचर्स प्रोवाइड कराता है। अब कोड शेफ एक कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग साइट होने के साथ साथ हमें ना बहुत सारी लर्निंग्स भी देता है। अगर हमें कोई भी डीएसए नहीं आता है तो कोड शेफ की एक डीएसए लर्निंग सीरीज चलती है। आप उसकी कोड शेफ की डीएसए लर्निंग सीरीज में होता क्या है, कोड शेफ के बहुत ही वेल ट्रेंड और जिन्होंने कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग में काफी ज्यादा जिनके पास एक्सपीरियंस है वो हमें सिखा रहे होते हैं डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स। तो आप इसको रेफर कर सकते हैं। कोड शेफ का एक यूट्यूब चैनल भी है। आपको यूट्यूब पे क्या डालना है, सिंपली आपको यूट्यूब पे डालना है कोड शेफ और आपका चैनल खुल जाएगा। वहां पर अगर आप कोड शेफ के चैनल पे जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाएंगे, तो आपको वहां पर डीएसए लर्निंग सीरीज दिख जाएगी। पर अगर आपको वेबसाइट में से ही डीएसए लर्निंग सीरीज सीखनी है तो आप डीएसए लर्निंग सीरीज पर क्लिक कर सकते हैं और हमारे पास यहाँ पर एक नया पेज खुल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कोड शेफ ने ना कुछ जितने भी कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग में कॉन्सेप्ट होते हैं उनकी एक लिस्ट बना रखी है। जैसे कॉम्प्लेक्सिटी एनालिसिस प्लस बेसिक वार्म अप, डिवाइड एंड कॉन्कर प्लस बाइनरी सर्च, मतलब बेसिक से लेकर ना एडवांस तक ना बिल्कुल कवर कर रखा है। अगर आपको इनके क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं ना, आपको लेट सपोज डिवाइड एंड कॉन्कर प्लस बाइनरी सर्च का क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर ना हमारे काफी सारे क्वेश्चन खुल जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, जो कि डिवाइड एंड कॉन्कर पर होंगे। काफी सारे क्वेश्चन खुल जाएंगे। इन क्वेश्चन को कैसे रीड करना है, हमें क्या क्या गिवन होता है, ये हम आगे देखने वाले हैं। अभी हम देख रहे हैं डीएसए लर्निंग सीरीज के बारे में। तो आप देख सकते हैं अगर हम इन चीजों पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास क्वेश्चन आ जाएंगे। अगर हम जब क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं तो हमें ना हिंट्स की जरूरत होती है, या फिर हमें अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा होता तो हमें थोड़े सॉल्यूशन या फिर थोड़े हिंट्स की जरूरत होती है। तो उन हिंट्स को हम यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो लिंक खुल जाएगा हिंट्स का। और अगर आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं, पहले आपने क्वेश्चन सॉल्व करें, अगर आप पे आपको क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे हैं, मतलब क्वेश्चन आपसे सही से नहीं बन पा रहे हैं, तो आप इनके डीएसए लेक्चर्स भी देख रखे हैं जिन पे कोड शेफ ने डिटेल में वीडियोस बना रखी हैं, डिटेल में ए टू जेड डिटेल में बना रखी है, सारे कॉन्सेप्ट कवर कर रखे हैं और हाई ट्रेंड टीचर यहाँ पर सिखाते हैं जिनको कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग में काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है। जैसे कि अगर हमें डिवाइड एंड कॉन्कर प्लस बाइनरी सर्च के ऊपर कॉन्सेप्ट जानना है तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, इसका एक ही पार्ट है, तो कोड शेफ की यूट्यूब वीडियो खुल जाएगी। तो गाइस देख सकते हैं यहां पर साइड में हमारे कोड शेफ का पूरा डीएसए लर्निंग सीरीज आ गई है। शुरुआत में अगर हम जाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आपको ना कोडिंग सिखाई जा रही है, मतलब करके सिखाया जा रहा है, मतलब और अगर आप सबसे शुरुआत में जाएंगे तो यहाँ पर आपको पीपीटी में शो कर या फिर पेंट में पहले आपको कंसेप्ट सिखाया जाएगा, फिर उसी कंसेप्ट पे आपको कोडिंग भी कराई जाएगी। और आप देख सकते हैं ये वाली वीडियो 1 घंटा 40 मिनट की है, तो आपको बिल्कुल कॉन्सेप्ट की इंसाइट मिलेगी। तो अगर आपको ये समझ में आता है तो आप इसे रेफर कर सकते हैं, अगर आपको समझ में आता है तो आप इसे रेफर कर सकते हैं। तो गाइज अब हमने डीएसए लर्निंग सीरीज के बारे में समझ लिया है। अब हमें डीएसए लर्निंग सीरीज जानने के बाद अगर हमें और क्वेश्चन करने का मन है तो हम और क्वेश्चन भी कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, प्रैक्टिस प्रॉब्लम बाय डिफिकल्टी लेवल। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे पास ना बहुत ही अमेजिंग सेट ऑफ क्वेश्चन सेट खुल जाएगा। इसमें काफी सारे क्वेश्चन है और इसमें डिफिकल्टी वाइज क्वेश्चन है, जैसे कि आप देख सकते हैं बिगनर क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन। तो आपको पता है कि आप कहाँ पर लाए करते हो तो आप उसके अकॉर्डिंग ना अपने क्वेश्चनों को प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आपको थोड़े हार्ड क्वेश्चन करने के मन है तो आप हार्ड क्वेश्चन पर क्लिक कर हार्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर हम बिगनर क्वेश्चन पे जाए तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर
थोड़े प्रॉब्लम सॉल्व कर रखे, जैसे अ प्रॉब्लम ऑन स्टिक्स, शेफ एंड लीनियर चेस, अड्डा किंग एंड सम क्वेश्चंस, तो आप यहाँ पर भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। अब यहाँ पर हमने डीएसए सीख लिया है, हमने प्रैक्टिस कर लिया है, अब हमें ना, अब होता क्या है ना, अब जब हमने डीएसए सीख लिया है ना, तो हमने अपनी तलवार बना ली है, हमने अपनी तलवार बना ली है, हमने क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लिया है, मतलब हमने अपनी तलवार पर धार लगा लिया है। अब उस तलवार से हमें क्वेश्चनों को काटना है, तो अब हम उस क्वेश्चनों को काट कह सकते हैं, हम कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या होगा, वहां से ऑल ओवर इंडिया से हमारे पास बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, हालांकि प्राइवेट कॉलेज के नहीं, आईआईटी के, एनआईटी के सारे बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, और हमें ऑल ओवर इंडिया अपनी रैंक मालूम चलती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारे कॉन्टेस्ट हैं। अब यहाँ पर ऑल फ्यूचर कॉन्टेस्ट, ऑल पास्ट कॉन्टेस्ट, मतलब जो कॉन्टेस्ट हो चुके हैं, जो होने वाले हैं, या फिर जो चल रहे हैं। और यहाँ पर आपको तीन चीजें दिख रही होंगी, ये लंच टाइम चैलेंज और ये कुक ऑफ, ये है क्या, ये तीनों चीजें हैं क्या? तो इन तीनों चीजों को ना आगे की स्लाइड में हम डिटेल में कवर करने वाले हैं, तो बस हमारे साथ आप एंड तक बने रहिएगा, आपको कोड शेफ ए टू जेड समझ में आ जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूं कि आप कॉन्टेस्ट में क्वेश्चन खोल कैसे सकते हैं, और क्वेश्चन में हमें क्या क्या गिवन होता है। तो जैसे कि हम ऑल पास्ट कॉन्टेस्ट पे जाते हैं, तो हमारे पास जितने भी पास्ट कॉन्टेस्ट है ना, वो सारे आ जाएंगे, जितने भी पास्ट कॉन्टेस्ट है वो सारे के सारे आ जाएंगे। तो मैं एक कॉन्टेस्ट खोलता हूं यहां पर, सितंबर चैलेंज 2020। तो जैसे ही मैंने सितंबर चैलेंज 2020 खोला, तो यहां पर लिखा रहा है कॉन्टेस्ट एंडेड, क्यों? क्योंकि ये कॉन्टेस्ट एंड हो चुका है, क्योंकि ये पास्ट कॉन्टेस्ट है। अब यहां पर डिवीजन वन एंड डिवीजन टू आ रहा है, मतलब जो भी कॉन्टेस्ट होता है ना कोड शेफ में, वहां पर दो डिवीजन होती है, एक डिवीजन वन होती है, एक डिवीजन टू होती है। डिवीजन वन में ना थोड़े हार्ड क्वेश्चन आते हैं, डिवीजन टू में थोड़े आसान क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आप कोड शेफ को चालू कर रहे हैं, तो आप हर कॉन्टेस्ट में ना डिवीजन टू में ही पार्टिसिपेट करें, जैसे कि मैंने किया था इस कॉन्टेस्ट में। अगर आप डिवीजन टू पर क्लिक करते हैं ना, तो जो भी सितंबर चैलेंज में क्वेश्चन आए थे ना, वो आपको शो हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारे प्रॉब्लम शो हो रहे हैं। अगर आपको क्वेश्चनों पर जाना है, तो आप क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन के नेम के नीचे जो प्रॉब्लम है ना, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ना, तो आपके सामने पूरा क्वेश्चन आ जाएगा। अब उस क्वेश्चन में क्या होगा, सबसे पहले आपको एक पैराग्राफ दिया होगा, उस पैराग्राफ को आपको ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि यही हमारा प्रॉब्लम है। कभी कभार क्या होता है, एक बार ही पढ़ने से हमें नहीं आता है, तो हमें काम रहना है यहाँ पर, और हार नहीं माननी है गाइस, काम रहना है और आराम से क्वेश्चन पढ़ना है। अब यहाँ पर हमें दो चीजें दी गई हैं, इनपुट आउटपुट, आप इसे आप इनपुट फॉर्मेट भी कह सकते हैं, आउटपुट फॉर्मेट भी कह सकते हैं। अब इनपुट फॉर्मेट में ये होता है कि हमें किस चीज में इनपुट देना है कोड शेफ की आईडीई पर, और आउटपुट फॉर्मेट मतलब हमें क्या आउटपुट देना है, मतलब उसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए, इसको हम और डिटेल में कवर करने वाले हैं अभी। इसके बाद आता है हमारे पास कंस्ट्रेंट। अब देखो, इनपुट फॉर्मेट में जो वेरिएबल हम इनपुट ले रहे हैं, जैसे कि कैपिटल टी हो गया, कैपिटल एन हो गया, या फिर A1, A2, AN हो गया, अब जो भी है इनपुट फॉर्मेट हम ले रहे हैं इनके वेरिएबल, कॉन्स्टेंट क्या होते हैं, इनकी अपर लिमिट यहाँ पर, और इनकी लोअर लिमिट, मतलब इनकी अपर लिमिट कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए, और इनकी लोअर लिमिट मतलब इनकी रेंज कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए, आप ये कह सकते हैं। अब ये सब टास्क क्या है, अब ना सब टास्क मेनली ये होते हैं कि अगर आप ओरिजिनल कॉन्स्टेंट को ध्यान में रखते हुए अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हैं, तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। पर अगर आप कॉन्स्टेंट में थोड़ी गड़बड़ी करते हैं, तो आपको जीरो मार्क्स भी मिलेंगे कभी कभार, कभी आपको पार्शियल मार्किंग भी मिलेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, आपको अगर आप एन के कॉन्स्टेंट में थोड़ी सी गड़बड़ी कर देते हैं, तो आपको पार्शियल मार्किंग भी मिल गया, जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट है कोड शेफ की वेबसाइट का। अगर आपको तब भी क्वेश्चन समझ में नहीं आता है, तो यहाँ पर क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझाने के लिए यहाँ पर इन्होंने सैंपल इनपुट और सैंपल आउटपुट भी दिए गए हैं, ठीक है गाइज। और अब भी समझ में नहीं आता है, तो आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेशन भी दी गई है, और आपको काम रहना है और आराम आराम से पढ़ना है क्वेश्चन को, क्योंकि गाइस शुरुआत के जो पांच कॉन्टेस्ट मैंने दिए थे ना, मुझे क्वेश्चन ही समझ में नहीं आते थे, मुझे कंस्ट्रेंट्स ही समझ में नहीं आते थे कि आखिरकार है क्या, फिर धीरे धीरे चीजें आने लग गई। तो हमें हार नहीं माननी और सीपी को करना है। तो अब हम आ जाते हैं कि हम अब कोड कैसे कर सकते हैं। तो कोड हम करने के लिए सबमिट प्रैक्टिस पर जाएंगे। जैसे हम सबमिट प्रैक्टिस पर जाते हैं, तो यहाँ पर मैंने अपना कोड लिख रखा है। तो अब जैसे हम सबमिट प्रैक्टिस पर जाते हैं, तो आप कोई सी भी लैंग्वेज में कोड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया C++, जावा, पाइथन, C#, C#, तो आप किसी में भी कोडिंग कर सकते हैं। जैसे ही आप कोड कर लेंगे, तो आप क्या कर सकते हैं, कुछ कस्टम इनपुट पर ना अपने इनपुट को चला सकते हो। जैसे कि आपने कस्टम, अभी ये ऑफ है,
अब आप ऑन कर यहाँ पर कुछ भी अपने कस्टम इनपुट डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो, और यहाँ पर रन पर क्लिक कर सकते हो ताकि आपको पता लगे कि जो आप इनपुट डाल रहे हो उस पे आपका आउटपुट क्या आ रहा है। अगर कोई कंपाइलेशन एरर होगा तो वो आपको दिखा देगा, वरना वो आपको आउटपुट दिखाएगा। फिर आप सबमिट पर क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पर कस्टम इनपुट का ये ऑप्शन क्यों दिया गया है, क्योंकि शॉर्ट कॉन्टेस्ट में क्या होता है, कुक ऑफ और लंच टाइम में अगर आप ना सबमिट पर दबा देते हो और आपका सॉल्यूशन एक बारी गलत हो जाता है और बाद में सही होता है, तो जो आपका सॉल्यूशन गलत हुआ है ना, तो उसके कहीं ना कहीं मार्क्स डिडक्ट होते हैं। तो पहले आप श्योर हो जाओ, फिर ही आप अपना प्रॉब्लम सबमिट करो। तो ये होता है ये रन का फायदा। तो अब मैंने आपको पूरा बता दिया है। इसमें हम क्वेश्चन अगले वेबिनार में कर रहे होंगे, अगर हमारा क्लब बनता है, कि हम क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, क्वेश्चन को समझते कैसे हैं। अब हम जैसे कि मैंने आपको बताया था, हम कोड शेफ की मोटा मोटी जान चुके हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये तीन चैलेंज है, लंच टाइम चैलेंज और कुक ऑफ, वो हम अगली स्लाइड में डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी हम ना वही डिस्कस करने वाले हैं, और वो हमारे इवेंट मैनेजमेंट लीड मोहम्मद राशिद मिराज अब आपको बताएंगे। सो राशिद, तो हेलो एवरीवन, एज लवेश हैज ऑलरेडी इंट्रोड्यूस मी, आई एम मोहम्मद राशिद मिराज, इवेंट लीड एट कोर्सशेफ कॉलेज चैप्टर। सो व्हाट आर द मेन कॉन्टेस्ट कंडक्टेड बाय कोर्सशेफ, देयर आर थ्री मेन कॉन्टेस्ट कंडक्टेड बाय कोर्सशेफ एवरी मंथ। फर्स्ट इज लॉन्ग चैलेंज, दैट इज अ 10-day चैलेंज, कुक ऑफ चैलेंज विच इज अ 2.5-hour चैलेंज, एंड लंच टाइम चैलेंज विच इज अ 3-hour चैलेंज। तो सबसे पहले लॉन्ग चैलेंज के बारे में बात करते हैं। तो लॉन्ग चैलेंज में ना आपके 8 से 10 क्वेश्चन होते हैं, जिनको सबमिट करने के लिए आपके पास पूरे 10 दिन होते हैं। तो ये जो लॉन्ग चैलेंज है ना, वो मेनली आपके ना लर्निंग स्किल्स को बढ़ाने के लिए होता है, लर्निंग्स को बढ़ाने के लिए होता है, क्योंकि आपके पास 10 दिन का टाइम है और आपको ऐसा कोई क्वेश्चन है कि जो आपसे नहीं हो रहा है, लेकिन आपको पता है कि इसमें कौन सी एल्गोरिथम लगेगी, कौन सा डाटा स्ट्रक्चर लगेगा, तो आप जाके उसके बारे में पढ़ सकते हो और फिर आके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। साथ ही साथ कोर्सेज के जो चैलेंजेस होते हैं ना, उसमें आपके पास कोड को लिखने कोड के लिए ना टाइम लिमिट होता है। जैसे कि अगर आप कोई भी कोड लिख रहे हो ना, तो वो ना मैक्सिमम 1 सेकंड लेना चाहिए आपके आउटपुट देने के लिए। ऐसी मेमोरी के लिए भी लिमिट होती है कि आपका जो कोड है वो 5000 बाइट्स से ज़्यादा मेमोरी में स्पेस नहीं लेना चाहिए। तो इसमें ऐसा होता है कि आपको एक ऐसा एफिशिएंट कोड लिखना पड़ता है जो कि जो आपका टाइम एफिशिएंट भी हो और मेमोरी एफिशिएंट भी हो। तो इसमें जब आप ऐसे कोड लिखते हो तो आपका दिमाग खुद ब खुद ही चलता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है आप कोड लिखते तो हो और वो सारे इनपुट के लिए चल भी रहा है, लेकिन वो टाइम ज़्यादा ले रहा होता है, तो टाइम लिमिट एक्सीड एरर आ जाती है, जिसको हटाने के लिए आपको लूप्स वगैरह हटाने पड़ते हैं और अपना दिमाग चलाना पड़ता है, तो थिंकिंग स्किल्स आपकी बढ़ती है। साथ ही साथ जैसे नवेश ने दिखाया था कि कोर्सेस चैलेंजेस में आपके इनपुट का एग्जाम्पल दिया हुआ है, लेकिन वो एक ही दो होते हैं, आपको सारे टेस्ट केसेस नहीं दिए होते हैं। तो जब आप कोड लिखते हो ना, तो आपको ना टेस्ट केसेस का ध्यान रखना पड़ता है अपने आप खुद से, कि आप जो कोड लिख रहे हो वो सारे टेस्ट केसेस के लिए चले, कोई भी टेस्ट केस मिस ना हो, क्योंकि मतलब कि हमें ऐसे ही कोड लिखना होता है जो हर इनपुट पे आपको आउटपुट दे, क्रैश ना करेंगे ये भी कोड। तो आपको यहाँ पे एज केसेस का भी ध्यान रखना पड़ता है, स्पेशल केस का भी ध्यान रखना पड़ता है, कि कोई भी इनपुट आ जाए उस कोड में और वो आपको डिजायर्ड आउटपुट देना, लॉजिकल एरर दो ना ही कोड क्रैश हो। साथ ही साथ यहाँ पे 2 शॉर्ट चैलेंज भी होता है, कुक ऑफ और लंच टाइम। शॉर्ट चैलेंज जो होते हैं ना, उनका क्या सिग्निफिकेंस होता है, वो आपके इंटरव्यू के पॉइंट से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंटरव्यू में आपके पास होता है 45 मिनट्स टू 1 आवर, तो आपको चाहिए होती है स्पीड और एक्यूरेसी। वो कहाँ से आएगा, जब आप ये शॉर्ट चैलेंजेस रेगुलर बेसिस पे दोगे तो आपको खुद ब खुद प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि ये 2.5 घंटे या 3 घंटे के होते हैं और इसमें 5 से 6 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होते हैं, तो आपको स्पीड चाहिए होती है। आप क्वेश्चन देखते ही आपको क्लिक होना चाहिए कि इसमें कौन सा डाटा स्ट्रक्चर या कौन सा एल्गोरिथम लगेगी, और आपको उसको एक्यूरेटली डिलीवर करना पड़ता है। तो इंटरव्यू के पॉइंट से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये शॉर्ट चैलेंजेस। अब यहीं पे साथ में जब ये कॉन्टेस्ट एंड होते हैं और जो आप क्वेश्चन आपसे नहीं हुए होते हैं ना, उनके ना एडिटोरियल भी पोस्ट करती है कोर्सशेफ अपने वेबसाइट पर, तो वहाँ जाके आप ये एडिटोरियल्स पढ़ सकते हो। ये जो एडिटोरियल्स होते हैं ना, वो क्वेश्चन सेटर्स नहीं लिख रखे होते, जिन्होंने क्वेश्चन को सेट किया हुआ होता है, तो उन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ होता है कि इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपकी बहुत हेल्दी कन्वर्सेशन भी होती है, क्योंकि पूरी कोर्सशेफ की कम्युनिटी यहाँ पे कोर्स पर डिस्कशन करती है, तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर आपको यहाँ से समझना है, तो लवेश आपको इनका यूट्यूब चैनल तो दिखाया था, उस पर भी आपके जो होते हैं क्वेश्चन के ना आंसर्स को पोस्ट किया जाता है, वहाँ पे भी आपके एडिटोरियल होते हैं, आप वहाँ से भी सीख सकते हो।
और कॉन्टेस्ट एंड होने के बाद ना ये सबसे जिन्होंने भी जिन पार्टिसिपेंट्स ने भी इसका सक्सेसफुल सबमिशन दिए हुए होते हैं उन सबके कोड को कोर्सशेफ डाल देती है और आप उनके कोर्स को पढ़ सकते हो जाके। आप अलग अलग पार्टिसिपेंट के कोड पढ़ दो, अलग अलग अप्रोचेस से उन्होंने कोड को सॉल्व किया होता है तो इससे आपका भी दिमाग खुलता है, आप नए नए अप्रोचेस जानते हो और अपने खुद के भी अप्रोचेस जनरेट करते हो, उन्होंने फ्यूचर कॉन्टेस्ट में यूज कर सकते हो। साथ ही साथ जब आपके ये कॉन्टेस्ट चल रहे होते हैं ना तो आपकी लाइव रैंकिंग भी आ रही होती है, वो भी लोकेशन आपको दिखाई दिया था कि आपके ग्लोबल रैंकिंग भी आ रही होती है, कंट्री वाइज रैंकिंग भी आ रही होती है और साथ ही साथ कॉलेज वाइज रैंकिंग भी आ रही होती है। तो आप वहाँ पे देख सकते हो कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, आपको कितना आता है। कॉलेज वाइज रैंकिंग आने का ये भी फायदा है कि आप अपने दोस्तों से अपना कम्पीट कर सकते हो कि आपके दोस्त कैसे परफॉर्म कर रहे हो, आप कैसे परफॉर्म कर रहे हो, आपको कितना आता है। इससे कॉलेज में जो है ना कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे मतलब नए नए नॉलेज एक्वायर करेंगे और कोडिंग स्किल्स उनकी बढ़ेगी। साथ ही साथ आप जब इन कोर्स इन प्लेटफॉर्म पे अच्छा परफॉर्म करते रहते हो तो आपकी रेटिंग भी बढ़ती है और आपको स्टार्स भी मिलते हैं। अगर मान लो आप 4 स्टार 5 स्टार या 6 स्टार कोडर हो जाते हो कोडशेफ पे और आप अपना रेज्यूमे किसी कंपनी में भेजते हो तो वो रेज्यूमे स्टैंड आउट करता है, वो बड़े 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 कॉलेज बच्चों के साथ आपका दिखता है कि हाँ इसने 5 स्टार या 6 स्टार कोड स्टार एक्वायर कर रखे हैं कोर्सेस पे तो इसमें दम है, इसको इंटरव्यू में बुलाना चाहिए, इसको डाटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिथम के बारे में इन डेप्थ नॉलेज है। और जैसे बहुत सारे बच्चे हैं जो टेक जायंट्स में जाना जाते हैं, फैन कंपनीज में जाना जाते हैं तो वो हमारे कैंपस में विजिट तो करती नहीं है तो हमें वहाँ ऑफ कैंपस ही जाना होगा। ऑफ कैंपस जाने का सबसे अच्छा मेथड होता है कि आपको कोई उन्हीं कंपनी का बंदा रेफरल दे दे, मतलब कि वो आपको अपने कंपनी में नाम बता दे आपका कि इसका इंटरव्यू लो, ये इसमें दम है, तो कोई भी आपको क्यों रेफरल देगा। जब आपके अंदर स्किल्स होगी ना, आपके कोर्सेस पे स्टार्स होंगे तो आप उसको लिंक्डइन पे अप्रोच करोगे एम्प्लॉय को और उससे कहोगे कि मेरे इतने स्टार्स का कोर्सेस ना आप मुझे रेफरल दे दीजिए, तो वो आपको रेफरल देगा। उसके पास रेफरल देने की एक और वजह यह है कि अगर आपका सिलेक्शन उस कंपनी में हो जाता है तो जिस एम्प्लॉय ने आपका रेफरल दिया होता है ना उस एम्प्लॉय को बोनस भी मिलता है, तो वो आपको रेफरल देगा अगर आप में दम है तो, क्योंकि वो सही कैंडिडेट को ही देगा जिसका सिलेक्शन होने के ज़्यादा चांसेस हैं और आपके पास स्किल्स हुई तो वो आपको पक्का रेफरल देगा। साथ ही साथ जो टॉप जो आप इसमें टॉप परफॉर्मर्स होते हैं ना इन कॉन्टेस्ट में वो जो है वो उनको ना कंपनी डायरेक्ट ही अप्रोच कर लेती है, मतलब आप इनमें अच्छा परफॉर्म करते रहो कॉन्टेस्ट में लगातार टॉप परफॉर्मर्स की लिस्ट में आते रहो तो कंपनी आपको खुद ही अप्रोच करेगी, वो लिंक्डइन के थ्रू आपको कॉन्टैक्ट करेगी और आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएगी, तो आपको मतलब कहीं जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, कंपनी आपके पास खुद आ रही है इन प्लेटफॉर्म के जरिए। तो अगर इन सब बातों को देखा जाए तो इन चैलेंज के मतलब बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि आपकी एक्यूरेसी होती बढ़ती है, आपकी स्पीड बूस्ट होती है, थिंकिंग एबिलिटी बूस्ट होती है, लर्निंग्स आती है, नए नए ओवरऑल कोडिंग स्किल्स आपकी बूस्ट होती है, तो मतलब आपके पास बेनिफिट ही बेनिफिट है। नेक्स्ट स्लाइड। स्लाइड नंबर 8। तो अनअकैडमी, अब अनअकैडमी का नाम किसने भी सुना, इंडिया की लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है अनअकैडमी और उसने अब कोर्सेस को एक्वायर कर लिया है, मतलब और साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के डोमेन में उतर आई है। उसने अपने बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च किए जो कि इंडिया के टॉप कोडर्स आपको पढ़ा रहे होंगे कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के बारे में। और तो अभी आप अगर अनअकैडमी के साइट पर जाएंगे तो आपको बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी मिलेंगे, आप जाइए वहाँ पे फ्री कोर्सेज से पढ़िए और आपको अगर पसंद आता है तो आप उनकी सब्सक्रिप्शन भी खरीद सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया कि अनअकैडमी ने कोर्सेस को एक्वायर कर लिया तो आप प्रैक्टिस के लिए कोर्सेस के प्रैक्टिस लिस्ट में जा सकते हैं, आराम से उनके कॉन्टेस्ट दे सकते हैं और आपको मतलब कि पता भी चलेगा कि आप क्या क्या नया सीख रहे हैं। साथ ही साथ अगर हमारा जो हमारा क्लब बनता है तो हम हर मंथ इवेंट्स तो करवाएंगे, कॉन्टेस्ट भी करवाएंगे, साथ ही साथ व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाएंगे जिसमें आपके डाउट को सॉल्व किया जाएगा, आप डाउट दे देंगे और हम लोग सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। क्योंकि जैसे मैं पाइथन में कोड करता हूँ, लवेश जावा में करता है, मनीष जो है वो C++ में करता है, लवेश ताते मन स्टैक में करता है, तो मतलब कि हम आपके डाउट्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे और मुझे उम्मीद है हम कर ही देंगे। तो फ्रॉम हेयर आवर मार्केटिंग लीड लवेश तातर विल गाइड यू। लवेश उससे पहले कुछ बोले, मैं अभी पीपीटी से हटकर कुछ बोलना चाहूंगा कि जैसे कि अभी आपको थोड़ा बहुत कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के बारे में तो पता ही लग गया होगा,
तो आपको पता होगा कि हमारे कॉलेज में कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग कितनी कम है और कितने कम बच्चे उसको जानते हैं। जब भी मैं लीडर बोर्ड में देखता हूँ ना, तो उसमें मैं काफी ज्यादा कम बच्चे देखता हूँ। अब ना कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग हमारे ना पूर्णिमा में आनी क्यों जरूरी है या फिर हमारे कॉलेज में आनी क्यों जरूरी है, इसलिए जरूरी है क्योंकि ना मेरा एक दोस्त है, वो DTU में है, एक दोस्त IIT में भी है। अब उधर जब ना कोर्ट शेफ का लॉन्ग चैलेंज होता है ना, तो हॉस्टल में या फिर हॉस्टल में नहीं कॉलेज में 90% जनता जो है या फिर 90% कोडर्स जो हैं वो वहां पर कॉन्टेस्ट दे रहे होते हैं, तो वहां पर ना काफी ज्यादा कॉम्पिटिशन होता है। अब कॉम्पिटिशन से फायदा क्या होगा हमारा, कॉम्पिटिशन से फायदा क्या है, कॉम्पिटिशन से ये फायदा है, अगर मानो कि एक सेकेंड ईयर का कोडर है और एक फर्स्ट ईयर का कोडर है, और अगर सेकेंड ईयर का कोडर की रैंकिंग कम हो जाती है ना फर्स्ट ईयर के कोडर से, हालांकि सेकेंड ईयर के कोडर ने उसे गाइड कराया, अगर सेकेंड ईयर की कोडर की रैंकिंग कम हो जाती है फर्स्ट ईयर से, तो भाई मतलब वो जब तक उससे क्वेश्चन नहीं होगा या फिर उसकी रैंकिंग फर्स्ट ईयर से ज्यादा नहीं आएगी ना, तो वो क्वेश्चन को करता रहेगा, और अगर उस कॉन्टेस्ट में उसकी रैंकिंग गिर जाती है ना, तो उसे जब तक अगला कॉन्टेस्ट नहीं होगा ना, तब तक उसे नींद नहीं आएगी। तो मैं बस यही चाहता हूँ, चाहे क्लब खुले चाहे क्लब ना खुले, हमें CP करनी है, हमें कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग का कल्चर अपने कॉलेज में लाना है, क्योंकि या तो जब तक हमारे सीनियर्स बड़ी बड़ी फैंग कंपनी में नहीं जा पाएंगे, या तो फेसबुक में नहीं जा पाएंगे, या तो अमेजोन में नहीं जा पाएंगे ना, तो ना मतलब ना ये कंपनियां ना हमारे कॉलेज में नहीं आ पाएंगी, क्योंकि इन कंपनी को पता ही नहीं चलेगा कि हमारे कॉलेज में भी अच्छे स्टूडेंट्स हैं, ताकि हमारे जब जूनियर्स हमारे कॉलेज में आए तो उन्हें ऑन कैंपस ही प्लेसमेंट मिले। तो हमें थोड़ी सी मेहनत करनी है, कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करनी है, और हमें ऑफ कैंपस जाकर ये कंपनी को फोड़ना है, जैसे फेसबुक हो गई, बड़ी बड़ी फैंग कंपनी को फोड़ना है, और हमें हार नहीं माननी है। शुरुआत में क्या होता है, आपसे ना कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग नहीं होगी, ठीक है, पर आपको हार नहीं मानना है, हम आपको कांस्टेंट सपोर्ट देंगे, जैसे कि हमारे सीनियर्स ने दिया है, हमारे कुछ सीनियर्स हैं उन्होंने भी हमें कांस्टेंट सपोर्ट दिया है। तो चाहे क्लब खुले चाहे क्लब ना खुले, हमें कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग का कल्चर हमें लाना है यहाँ पर। अब होता क्या है ना, जो बड़े बड़े कॉलेजेस होते हैं वो भी तो हमारी तरह ही है ना, मतलब वो कॉलेज भी तो हमारी तरह ही है, उन्हें बड़े कॉलेज बनाया कैसे है, बच्चों ने तो बनाया है। अब उन बच्चों के पास क्या होता है, उनके पास एग्जाम्पल्स होते हैं कि हमारे सीनियर्स ने ये बड़ी बड़ी कंपनी में फोड़ा है ना, तो उनके सीनियर्स उन्हें गाइड कर देते हैं, उनके पास एक एग्जाम्पल भी होता है कि अगर हमारे सीनियर्स ऐसा कर सकते हैं तो हम भी ऐसा कर सकते हैं, तो हमें एग्जाम्पल सेट करना है और CP अच्छे से करनी है और ऑफ कैंपस फोड़ना है। तो अब यहाँ से लविश सर बताएंगे आपको आगे का प्रोसेस पूरा। एज यू हैव ऑलरेडी लर्न अ लॉट अबाउट कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, इट्स बेनिफिट एंड कोड शेफ, नाउ आई वांट टू टेल यू अबाउट DSA certificate provided by CodeChef. Data structure and algorithm are the heart of computer science, and the subject forms a building block of software development. And when you understand the building block, you'll be completely able to solve any problem with pure clarity. In today's IT industry, there's a vast shortage of professionals who are who have good command over the subject. In fact, recent studies have shown that huge chunk of engineers are unfit for software development jobs. So CodeChef is here with the CodeChef DSA certificate. This certificate is an assessment of programming proficiency in data structures and algorithm under a proctored environment. It's a lifetime certificate, and it tests the programmer's grip over subjects that are very fundamental to the field of computer science, and therefore they do not have to change with the technological advancement. Now, after doing this in DSA certificate, you will be easily recognizable between the huge chunk of engineers. Yes, you heard it right. Your probability of getting selected in an interview will increase. It will also provide the software industry a benchmark to evaluate you and recruit the best programmers among all. Now, please, next PPT. So the question is, why company require competitive programmers? Competitive programmers are known for their problem solving skills. As you get used to solving hard and hard problem in contest, you will easily able to answer questions asked in technical interviews. Competitive programming also increases the problem solving speed, which provides an edge to you over other applicants. Big companies like Apple, Google, Facebook want talented and smart people to work with them. So these companies keep an eye on programmer who outperform worldwide in the contest, which take place at world level. Big tech giants want competitive programmer because competitive programming generally deals with real life problems. In short,
जब हम नॉर्मल प्रोग्रामिंग करते हैं तो हम हमें एक डायरेक्ट क्वेश्चन गिवन होता है और हम एक एल्गो लगा के उसे सॉल्व कर देते हैं, लेकिन जब हम कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करते हैं तो हमें डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं गिवन होता है, हमें क्वेश्चन घुमा फिरा के एक स्टोरी के फॉर्म में गिवन होता है ना, तो हमें एक बार पता नहीं लगता है कि इसमें हमें कौन से एल्गोरिदम लगानी, कौन सा डेटा स्ट्रक्चर लगाना है, हम इसे कैसे सॉल्व करना है, तो हमें उस प्रॉब्लम को अच्छे से समझना पड़ता है, उसे ब्रेक करना पड़ता है। तो जो कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामर होता है वो उसे कैसे सॉल्व करेगा, वो उसमें डीएस एल्गो को एज अ ऑप्टिमाइज टूल यूज करेगा और उसे सॉल्व करेगा। अब हम जब फॉर एग्जाम्पल किसी कंपनी में हम जॉब कर रहे हैं ना, कोई क्लाइंट हमारे पास आता है कि भाई ये फीचर्स हमें एप्लीकेशन में ऐड करने हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमको उसकी रिक्वायरमेंट्स नीड पूरा एनालिसिस करना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा कि जो अभी कंपनी का कोड है उसमें क्या चीज़ें चल रही है और हमें क्या चीज़ें एडअप करनी पड़ेगी उस फंक्शन या फीचर को डालने के लिए। तो हमें पूरा प्रीवियस कोड का फ्लो देखना पड़ेगा और हमें देखना पड़ेगा कि क्या हम कुछ प्रीवियस कोड में से ही कुछ उठा के अगर यूज कर सकते हो फीचर, या फिर हम कुछ छोटी सी चीज़ ऐड करें जिससे पुराना भी चीज़ें सब सपोर्ट करती रहे और नई चीज़ें भी चलती रहे। इसके लिए हमें कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के अंदर एक डीप डाइव करनी पड़ेगी और उसके एक ही रास्ता है, वो है कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग चैलेंजेस। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स के अंदर कोड फ्लो समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना, और जो इम्प्लीमेंटेशन का टास्क होता है वो इतना हार्ड नहीं होता है, क्योंकि आप जो चीज़ कर रहे हो वो कंपनी में पहले किसी ना किसी इंसान ने कर रखी होती है, आपके सेम प्रोजेक्ट में या किसी डिफरेंट प्रोजेक्ट में वो चीज़ कर रखी होती है। जो मेन चीज़ होती है वो कोड फ्लो समझना होता है, और ये कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के थ्रू ही हो सकता है, और इंडस्ट्री को भी यही चाहिए। तो जब कंपनी को चाहिए कि हम प्रॉब्लम, कंपनी के पास प्रॉब्लम है, सीपी स्टूडेंट के पास उनको सॉल्व करने का पावर है, तो ऑब्वियसली कंपनी आपको हायर करेगी, और इसी प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी के वजह से कंपनीज कंप्यूटर प्रोग्रामर्स को हायर करती है। थैंक यू। सो दिस इज फ्रॉम आवर साइड गाइस, इफ यू हैव एनी डाउट्स देन यू कैन लीव इन द चैट सेक्शन बिलो एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट कॉन्टेस्ट। And yes, you will get the PPT also. गाइज अगर किसी को भी कोई सा भी डाउट हो तो वो पूछ सकता है अपना माइक ऑन कर, या फिर अगर उसे माइक ऑन नहीं करना है तो वो कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकता है, कमेंट बॉक्स में डाल सकता है। चलो अगर किसी को डाउट नहीं है तो फिर अगर बाद में भी डाउट आता है ना तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हमने व्हाट्सएप ग्रुप तो बना ही दिया है, और बस बाद में कुछ डाउट आता है तो पूछ सकते हैं। अब मनीष थोड़ा कॉन्टेस्ट के बारे में बताएंगे। सो गाइज, कॉन्टेस्ट लिंक डिस्क्रिप्शन चैट बॉक्स में शेयर हो गई है। कॉन्टेस्ट 3 आवर्स का होगा, 1:30 to 4:30, और बिगनर कोडिंग प्रॉब्लम्स ही आएंगे उसके अंदर, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी कॉन्टेस्ट के दौरान डाउट आए तो आप हम चारों में से किसी को भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, और कॉन्टेस्ट के एंड में पूर्णिमा वाइज एक रैंक लिस्ट भी लिख लेगी जो हम कोडशेफ के व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देंगे, जो कि नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व के बेसिस पे निकलेगी। और क्वेश्चन ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, क्वेश्चन ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा इजी हैं। आपने वो क्वेश्चन अपने जब हम फर्स्ट ईयर में थे जब हमने सीसी की थी तो हमने वो क्वेश्चन कर रखे हैं, तो क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इजी हैं, तो आप वो आराम से कर पाएंगे, और कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। विद दिस आई एम स्टॉपिंग द रिकॉर्डिंग। यस।